Hi, besties! So, on today's episode of Riddhi just being a dumb, you know, bitch. I have decided ki, you know what? मैं 18 साल की होने वाली हूँ. आई एम नॉट गोइंग टू बी कूल एनी मोर. आई एम गोइंग टू बी एन अडल्ट. ठीक है, क्योंकि मैं इतनी वाइट वॉश जिंदगी जीती हूँ. सबको फॉरन में 16 साल में एज में गाड़ी चलाना आ जाती है. तो आई वॉज लाइक, यू नो वॉट, आई एम ऑल्सो गोइंग टू लर्न हाउ टू ड्राइव. टोल्ड माई फादर कि कैन ही टीच मी टू ड्राइव एन ऑटोमेटिक. नहीं सीखोगी तो मैनुअल सीखोगी. तो हाँ जी, गाड़ी चलाना सीखने वाली हूँ, देख लेना. जैसे मैं सीख गई ना भाई, मैं ऐसा स्नीक आउट करने वाली हूँ. मेरे बाबा मुझे बहुत गलत चीज सिखा रहा है. But yeah, I'm just gonna party. I don't have anyone to party with, but I'm going to party, theek hai? Before starting this video, I would like to talk about the secret to my amazing glowing skin, and that is the Mama Earth Uptan Body Wash. I literally love this so much. Quickly before going, I'm going to hop in the shower and use my Mama Earth Uptan Body Wash. Coin size amount to use it, and it will literally cover your entire body, leave it so glowing and nice. Then you can wash it off with water. Absolutely adore the Mama Earth Vitamin C Body Wash. It has honey, it smells so good. Its texture and foaming both of the body wash is so good. The main reason why I love this Uptan Body Wash is because it has turmeric. So turmeric literally puts an instant glow to your face and prevents your skin from aging, which is very important for someone like me. And then when you're out in the sun, it protects your skin from sun damage too. And it doesn't stop there. It also contains saffron, which is like an antioxidant and vitamin powerhouse, which like literally repairs your cells. Also contains walnut, which exfoliates and removes impurities from the upper layer of your skin and literally makes it so glowing and nice. Whenever you purchase from Mama Earth, they link your order on the website to a tree that they plant. You can track this tree through your order. By 2025, Mama Earth is aiming to plant 1 million trees as a part of this great initiative. You can also get this amazing Uptan body wash and get that glowy skin by using my code PATWA2022, and you'll be getting a 20% discount on the official Mama Earth app and website, which is available on both Android and iOS. See, मेरा मन है वो चलाने का, बट मेरे डैडी ने मुझे कौन सी महान कार दी है. मेरे डैड ने मुझे स्कॉर्पियो दिया चलाने. इट्स लाइक ये सारे बिहार के लोगों के पास एक स्कॉर्पियो फॉर्च्यूनर ही होती है. भाई, यू आर लर्निंग हाउ टू ड्राइव. व्हाट डू यू एक्सपेक्ट कि BMW मिलेगी? We are going currently. We're gonna find a place where we can actually drive, where I can actually drive. Because these are quite crowded roads. I have not taken a Chashma. Fuck. Wow. If it was a sunroof, it would be so good. बाहर का भी आ जाए. यहाँ पे ये बहुत क्राउडेड रोड है. हम जानते हैं सोशल. हम कहाँ जाने हैं? अच्छा, वो वाली, वो कौन सी बिल्डिंग है? कौन सी बिल्डिंग? वो बहुत पॉपुलर बिल्डिंग. कौन सी पॉपुलर बिल्डिंग? अरे कौन सी, कहाँ लिखी है? बताओ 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 कहाँ लिखी है? साथ बंगला का और रिडिकुलस एरिया जिधर आप ट्रॉय को लेके जाते हैं, जिधर वो पूरा डंप है, एंड ग्राउंड है ये जहाँ पे वो बिल्डिंग. बट यहाँ पे कार आती है, इतनी बड़ी फॉर्च्यूनर आती है. ये मेरे डैड को लग रहा है ये 6 दिन की सीरीज होने वाली है, बट लाइक ही इज सो रॉन्ग. ये इतनी बड़ी गाड़ी है पहले तो. हाँ, तो मेरी हाइट 5'3" है. 6 डेज में तुम्हें टोटली अलोन अप ड्राइव करना होगा. छठे दिन तो आज पहला दिन है. पहला ट्यूटोरियल ये है कि फर्स्टली यू हैव टू लर्न कि ये है क्या क्लच. क्लच, ये क्लच वाली गाड़ी है. इसमें गियर भी है. ओके, गियर है, ठीक है. तो आप ये क्लच है, ये क्लच दबाएंगे और इसको ऐसे करके ये ऊपर डालेंगे तो क्या हो गया, ये फर्स्ट गियर. क्लच को जैसे जैसे छोड़ोगे गाड़ी आगे जाएगी और एक्सीलेटर को बढ़ाना है. एक्सीलेटर क्या है? ये है एक्सीलेटर. तीन तीन चीजें. और ये ब्रेक, ये पाँव तुम्हारा सिर्फ मूव करेगा. ये देखो, क्लच पे पूरा टाइम पाँव रहेगा? नहीं, क्लच पे तो पाँव रहेगा ही नहीं. और ये गाड़ी आगे बढ़ गई, क्लच पे से पाँव हटा दिया. देखो मेरे पाँव को देखो, अब मेरे एक्सीलेटर में सिर्फ पाँव है.
अब मैंने सीट बेल्ट नहीं लगाया हुआ है तो वो बोल रहा है ठीक है, अब मुझे फिर गलत छटा मैं ट्राई करती हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है बैठने दीजिए। तो ट्राई कर दोगे तुम गाड़ी को कहाँ लेके जाओगे? गाड़ी पीछे जा रही है और वहाँ मेरी नजर कहाँ है, वहाँ किस पे टकराएगी, और इधर है और इधर है, ये तीनों ग्लास पे मेरी नजर है, समझ रहे? सबसे पहले करना क्या है सुनियो, हेलो सुन रही हूँ, तुम्हें सबसे पहले करना क्या है, यहाँ बैठना है और बैठ के करना कुछ नहीं है, सिर्फ क्लच दबाना है और ये फर्स्ट है ब्रेक। हाँ ब्रेक मुझे पता है, ये है ब्रेक, ये है एक्सीलेटर, ये है ब्रेक, ये ब्रेक, ब्रेक पर पूरे टाइम पावर, पूरे पाँव ब्रेक पे पाँव रखो, गाड़ी कुछ भी हो तो तुम दोनों पाँव उठा के इसको और इसको दोनों को एक साथ दबा देना। अच्छा, मतलब कुछ भी थोड़ा सा एक्सीलेटर को कभी मत दबाना, एक्सीलेटर दबाओगे तो गाड़ी चल जाएगी, सामने वाला की राम नाम सत्य हो जाएगी। इसको उठा दो, उठा दीजिए, स्ट्रेट नहीं ये ठीक है, अब बदली हूं, बहुत हो गया ना, बस चलो अब बैठ नहीं अंदर, क्या ब्रेक से पाँव हटाओ, ब्रेक क्लच दबाया, क्लच दबाऊं, हाँ ब्रेक से पाँव हटाओ ना, गियर में गाड़ी लो, क्लच पूरा दबा दो, गियर में फर्स्ट गियर लो, नो नो क्लच नहीं दबा हुआ है, क्लच दबा हुआ है पूरा पूरा, हाँ अच्छा, ये क्लच को धीरे धीरे छोड़ना, एकदम धीरे धीरे छोड़ो, एकदम धीरे धीरे छोड़ो, रुको एकदम धीरे धीरे छोड़ो, हाँ सही ब्रेक लगाया, हाँ धीरे धीरे एकदम धीरे धीरे एकदम धीरे धीरे एकदम क्लच को धीरे धीरे, ब्रेक पे से पाँव हटा दो, ब्रेक पे से बेटा, हाँ एकदम धीरे धीरे कर छोड़ो एकदम, बस बस ऐसे ही रोको मत, अभी रुकाया नहीं हमने, कहा रुका, बस दे दे कर्ज से, रोको मत, हाँ उधर उधर हाथ को उधर ऐसे करो, ऐसे नहीं नहीं ऐसे, हाँ ये ऐसे करो और इसको हो गया, हाँ ये फर्स्ट गियर हो गया, धीरे धीरे एकदम धीरे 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 धीरे, यस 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 इससे ज्यादा नहीं, हाँ बस ऐसे ही, अब गाड़ी स्टीयरिंग को इधर लो हल्का, थोड़ा तेज करूं? नहीं नहीं नहीं, अच्छा ठीक है, नहीं डैड रोको, नो ओ माय गॉड, अभी उठन मत पर भाई, अभी ब्रेक मारू, बोल रहा हूँ ना मरवाऊंगा ना, मरवाऊंगा, चलो आई स्टॉप नाउ क्योंकि अभी उड़ा रही है, रुक के रखो कर लो, अरे मैं खाली इस लाइन को मेंटेन करो, लाइन को मेंटेन करो बस, आप फुल ब्रेक ले लो, ओ नो फुल ब्रेक का मतलब बेटा तुम एक काम करो अभी तुमको ब्रेक लेना है ना, तो क्लच को जैसे छोड़े थे वैसे ही क्लच को वापस दबाओ, अच्छा ताकि सामने नहीं है, कोई है नहीं ना था सामने, अच्छा नहीं तो कि जर्क ना हो, हाँ जर्क नहीं, अभी हम गाड़ी को फिर वापस पीछे कर रहे हैं, तो मैं उतरूं, हाँ गाड़ी चलाना अच्छी लगती है, ब्रेक आपने मेरे को सिखाया नहीं था, अभी अभी कहाँ, एक ही दिन में सब सीख जाओगे क्या, ऑलमोस्ट क्रैश हो गया, वो रोड के एकदम पास गए ना तो पैनिक में ब्रेक, आपने मुझे बोला ब्रेक मारने, तो मैंने ब्रेक मार दिया, ऐसे रिवर्स कैसे लेते हैं, हम तो रिवर्स जा ही रहे हैं, हम तो गाड़ी रिवर्स में ही चला रहे हैं, प्लीज बिलीव जस्ट टेक द राइट, आपने तो मुझे बोला ही नहीं सीट बेल्ट पहनने, अभी जो इफ आई वुड हैव डाइड आई वुड हैव बीन ऑन यू, यस आ जाओ अभी सीट बेल्ट पहन लो, नहीं मैं नहीं पहनता, हां गेयर ले लिए, हां अब कलर धीरे धीरे लूज करना, धीरे धीरे तुमको कलर छोड़ना है, चलो एकदम ऐसे ही धीरे धीरे सीधा करते हुए, सीधा करते आ रही है तो क्या हो गया, तुम इधर चलो ना, हाँ अब एकदम अभी अगर तुमने ब्रेक अच्छे से लगाया ना तो कैसे ब्रेक लगाना है सो पहले समझो, ब्रेक लगाने के लिए पहले तुमको क्या करना क्लच है, क्लच को पूरा इन करना है अभी, हाँ क्लच पूरा दबा दिया, दबा दी बस बस, वेरी नाइस, गाड़ी धीरे धीरे हो रहा, अब क्यों इतना नहीं, नहीं बोला ब्रेक और धीरे से, और धीरे से और आराम से, और आराम से,
अब मारू? नहीं नहीं अभी क्लच दबाओ, पहले क्लच दबाओ, पूरा दबाओ, पूरा दबाओ, पूरा दबा दो, पूरा दबा दिया। हाँ तो धीरे धीरे एकदम ब्रेक को सटाओ, धीरे धीरे ब्रेक को। हाँ गुड गुड गुड। आई थिंक मेरे पास पोटेंशियल है ड्राइविंग करने। बहुत अच्छा, पोटेंशियल है, बहुत अच्छा पोटेंशियल है। इतना इतना भी मालूम है, सब करने वाले सब कितना गड़बड़ करते हैं। और ये गाड़ी का तो स्टीयरिंग फिन सब इतना सॉफ्ट होता है ना, स्मूथ अच्छा। होता है कि मतलब पता ही नहीं चलता है। सामने जॉगर्स पार्क है, इधर में पूरा लोखंड वाला मार्केट है, वहाँ ब्यूटीफुल लोकेशन, लोकेशन तो बहुत अच्छा लगा। और पूरा अच्छा, वो मेरा कार्ड ये गाड़ी आ गई फिर से बैक पे। गालियां देंगे अगर ये सब कभी आ गया पब्लिक में, मेरे को तो कैंसिल ही कर देंगे, मेरा करियर एंड हो जाएगा। तो चलो आ जा, ये गाड़ी आ गई है, हट जाएगी। तो फिर बेल्ट लगाओ। बेल्ट क्यों लगाऊं? बेल्ट लगाओ। अरे बेल्ट के बगैर कहां हम लोग, कहीं नहीं जा रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, बेल्ट लगाइए। हे भगवान, ये क्या क्लॉस्ट्रोफोबिया देता है। हां बेल्ट लगाओ, हो गया। गुड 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 गुड। हैंड ब्रेक डाउन नहीं? हाँ पहले हैंड ब्रेक डाउन। हाँ जी, अब रिलीज करो। हाँ क्लच छोड़ो धीरे धीरे, ब्रेक पे से पहले पाँव उठा लो, ब्रेक पे से पूरा पाँव उठा। हाँ तो गाड़ी बढ़ेगी धीरे धीरे। वाओ वंडरफुल। गाड़ी को आप, तुमको थोड़ा लेफ्ट में रखना है, इस लाइन के बीचों बीच गाड़ी को रखना है, इस लाइन के बीचों बीच में, बीच में। और थोड़ा सा लेफ्ट होगी तो एकदम मिडिल में ये लाइन तुम्हारे चलना चाहिए। या परफेक्ट, थोड़ा सा और अपने राइट में जाओ, एकदम हल्का। हाँ गुड, हॉर्न दबाओ उस आदमी को। हाँ गुड, पता होना चाहिए, थोड़ा पता होना चाहिए कि नया आदमी है, कुछ भी हो सकता है। सही है, सही है, गुड गुड, ठीक है, नाइस। देखिए रिक्शा उधर, नहीं लेफ्ट लूंगी ना मैं वो। हाँ कोई बात नहीं, तो अब लेफ्ट लोगे मार दो उस गाड़ी को। रुको, नहीं नहीं चलो ना, चलो कोई बात नहीं, चलो तुम इधर राइट लो, इसमें इसमें चलो, चलो देखते हैं इधर। हाँ इधर, हाँ देखो, गुड गुड गुड, वेरी नाइस। हाँ ऐसे ऐसे आराम से, आसान से। अच्छा अगर ज़्यादा तेज़ लूँगी तो तेज़ बढ़ जाएगा। हाँ अगर ज्यादा तेज स्टीयरिंग व्हील मारूंगी तो बहुत तेज हो जाएगा। क्या चीज़ होती है ये, घूम जाएगी क्या गाड़ी बहुत तेज? हाँ हाँ हाँ, भगवान स्कूटर आ रही है। कोई बात नहीं, ऑन करूँ लेफ्ट लूँ? नहीं कोई लेफ्ट लेने की जरूरत नहीं, स्कूटर के लिए काफी जगह है, स्कूटर वाले को जाने के लिए तुमको चिंता करने का विषय ही नहीं है। तुमको अभी ये लेफ्ट लेना है, लेफ्ट। हाँ अभी ब्रेक लेना, क्योंकि तुमको आ गया, इसके लिए मैं इतना हिम्मत कर पा रहा हूँ, नहीं तो मेरे हिम्मत ही नहीं होती। हाँ अब यहाँ से ऐसे ऐसे धीरे धीरे एकदम। हाँ वैसे ही वैसे ही स्लोली। हाँ बस बस इतना ही। हाँ अब थोड़ा क्लच दबा दो, क्लच दबा दो, गुड गर्ल। हाँ अब इसको वापस ऐसे जल्दी फास्टली करना पड़ेगा। हाँ राइट, नो नो इधर, गुड गुड। अब अपन मेन रोड आ रहा है। हाँ हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। खाली तुम खाली इतना ध्यान रखना, तुमको जब स्टॉप होगा ना तो क्लच पहले दबाना है और फिर ब्रेक को आराम से ले लेना है, ठीक है? मतलब डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन। अब मैं क्लच मार रही हूँ। नहीं क्यों, आगे लेफ्ट लेना है। कोई नहीं, लेना है लेफ्ट, बस आराम से। तुमको बस मेन ब्रेक मारना आ गया ना, आराम से आराम से आराम से। अब जो है क्लच दबा दो, पूरा क्लच दबा दिए ना, गुड। अब ब्रेक ले लो धीरे से। हाँ नाइस, क्लच दबाए रहो, वेरी गुड। आज की कक्षा जो है बहुत अच्छी रही, मैं सीख जाऊंगी गाड़ी का। अरे तुम तो 6 days का मैंने दिया ना, 6 days में अगर तुमको नहीं हम घुमा दिए पूरा। थैंक यू, पहले मैं सीख जाऊंगी गाड़ी चलाना 100%। बहन के बारे में ही आग लगा रही है कि पहले मैं सीख जाऊंगी टॉवल से। तुम तो सीख गई, अब खाली तुमको आप जो है कल सुबह आ जाऊंगी आपके साथ। पर कितना मजा आया गाड़ी में, मजा भी है, बट ये रोड में कुछ नहीं है कोई।